हेलो दोस्तों, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए दोस्तों, आज मेरे पास में ये एक होम थिएटर है और इसका फ्रंट का पैनल देख लीजिए। ठीक है, ये जो अपना ओल्ड यूएसबी कार्ड आता था वो वाला कार्ड है इसमें लगा हुआ। और इस होम थिएटर में प्रॉब्लम ये है कि ये बिल्कुल डेड है। जब मेरे पास में आया था तो सेम इसी कंडीशन में आया था। बस मैंने क्या किया, इसका सॉकेट निकाला है और यहाँ पर जो इसका बोर्ड है उसको निकाला है। अब ये मैं वैसे तो वीडियो इसका नहीं बनाना चाहता था, लेकिन इसमें कुछ ऐसी जानकारी है जो आपको देना ज़रूरी है। वजह यह है दोस्तों वीडियो बनाने की कि ये कस्टमर जब मेरे पास लेके आए थे, मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ। देखिए, जब लेके आए इस कंडीशन में थे और जब मैंने इसको खोला देखा तो इसके पैनल की वायर यहाँ पर छुटी हुई है। इस टाइप की वायर छुटी हुई है। और वॉल्यूम वगैरह तो देखने से सही लग रहा है कि सही चल रहा है। यहाँ पर वॉल्यूम लग रहा है सही चल रहा है। अभी मैंने कार्ड इसका चेक नहीं करा। अब उन्होंने मुझे सबसे पहले आके एक ही बात बोली कि भैया इसको जो है आपको कम से कम पैसों में ठीक करना है, यानी कि खर्च कम से कम आना चाहिए। तो मैंने इसको चेक करा। यहाँ पर इसका कार्ड जो है ये वाला, ये फिलहाल सही है। कार्ड सही है, मैंने चेक कर लिया जब उन्होंने बताया तो। सॉकेट भी सही है, आप देख सकते हैं। देखिए, सॉकेट सही है। बस इसके मैंने कनेक्शन की यहाँ ड्राई सोल्डिंग जो थी उसको अलग करके पिनों को साफ कर दिया है, क्योंकि अब मुझे ये रिपेयर करना है। बाकी इसके साथ में अगर हम इसके बोर्ड की बात करें तो जब बोर्ड मैंने देखा तो पहली चीज़ तो ये कि किसी मैकेनिक ने इसकी आईसी की क्या कंडीशन बना रखी। देखिए कितने ख़राब तरीके से सोल्डिंग करी है, प्रिंट को तोड़ दिया है। इतने मतलब ख़राब तरीके से इस बोर्ड को रिपेयर करा है कि आप देख सकते हैं कि कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और मैं जब किसी भी बोर्ड को रिपेयर करता हूँ तो बहुत ही फ्रेश तरीके से रिपेयर करता हूँ। और उसके बाद इसको मैं थिनर वगैरह से साफ करता हूँ, क्लीन करता हूँ बोर्ड को अच्छे तरीके से, ताकि इसमें कोई डाई सोल्डिंग वगैरह ना रह जाए या शॉर्टेज वगैरह ना रहे। तो ऐसा तो इसमें है नहीं। काफ़ी ज़्यादा गंदे तरीके से इसको रिपेयर करा गया है और इसके प्रिंट वगैरह टूटे हुए हैं। तो मैंने आईसी को चेक करा तो इसमें एक आईसी सही है, दो आईसी इसकी खराब हैं। ये TDA 2050 का नहीं, TDA 2030 वाला बोर्ड है। और इसमें कैपेसिटर की बात करें तो देखिए, आपको मैं थोड़ा पास से दिखाऊं। देखिए कैपेसिटर की क्या कंडीशन है, ये कंडीशन है। और यहाँ पर ये कैपेसिटर को पिचकाया भी गया है। ठीक है, इधर से भी इसके मतलब कंडीशन बहुत ही खराब है। और इसमें आप ज़रा गौर से देखेंगे तो इसके डायोड भी हीट हुए हुए हैं। हो सकता है कि इसके डायोड खराब हो, मैंने चेक नहीं करे हैं, हीट हुए हुए हैं बहुत ज़्यादा। यहाँ पर इसके रेजिस्टेंस जो आउटपुट पर लगी हैं, ये देखिए, ये भी जल गई हैं। चार की चार रेजिस्टेंस ओवर हीट होके जल गई हैं। इसके साथ ही इसको मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ कि इसमें ट्रांसफार्मर ये है और ये ट्रांसफार्मर जो है, ये कंडीशन है। देखिए, ये कंडीशन है ट्रांसफार्मर की। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इसमें चूहे वगैरह ने घुस के इसके वायर सारे काट दिए, मिला मिला के बिल्कुल बराबर से। और ट्रांसफार्मर की वायर पर भी यहाँ भी दांत मारे, ये आप ये देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी इसमें वाइंडिंग को काटा गया है। और ट्रांसफार्मर ये 3 एम्पियर एल्युमिनियम का है। इसको भी हटाते हैं। अब हम बात करते हैं इसके वूफर की। तो देखिए, वूफर यहाँ पर है और ये इसके अंदर वायरिंग वगैरह है। ठीक है, और वायरिंग को भी देखिए काटा गया है। ठीक है, और स्पीकर को भी कितने भयानक तरीके से काटा है, स्पाइडर तक काट दिया है। मतलब वूफर में भी कोई दम नहीं है, ये भी पूरी तरीके से खराब है। तो मैंने जब चेक करा तो मैंने कहा सर इसमें तो आपका बहुत खर्च आ जाएगा, क्योंकि इसमें तो आपका ट्रांसफार्मर सही हो सकता है, आईसी पड़ेंगे, इस वूफर पड़ेगा, वायरिंग होगी, दूसरी वायरिंग होगी। मतलब इसमें आपका काफ़ी खर्च आने वाला है। मेन लीड इसमें नहीं है। देखिए, मेन लीड भी नहीं है। स्विच खराब है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। देखिए, उखड़ तो रहा है लेकिन ऑन ऑफ नहीं हो रहा है, मतलब इतना ज़्यादा जाम है। मेरे कहा स्विच भी खराब है। तो इसमें तो आपका काफ़ी खर्च आएगा और आप बोल रहे हैं कि कम से कम पैसों में इसको रिपेयर करना है। तो फिर मैंने उनसे कहा है कि ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ कि कोई जुगाड़ लगाता हूँ, इसको आपका कम से कम पैसों में रिपेयर करके दूंगा। अगर ऐसे हम इसको रिपेयर करेंगे तो इसमें मान के चलिए आपका लगभग अ, दो ढाई लगभग 200-250 रुपये का तो इसमें खर्च है। फिर 50-100 रुपये हमें भी चाहिए। तो कुल मिला के इसमें 300, अब 300 या 350 रुपये में ये तैयार होगा।
ठीक है। अब 300 या 350 रुपये में उन्हें तैयार नहीं कराना, उन्हें बस हद है 150 से 200 रुपये में इसे चालू करना है। तो आज मैं आपको एक ऐसा जुगाड़ बताऊंगा कि आप इसको 150 से 200 रुपये में चालू करके भी 50, 40, 50, 60 रुपये आप बचा सकते हैं। तो वो तरीका क्या है, आज वही मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई ऐसा होम थिएटर है जिसमें आपको कम से कम पैसों में इसको रिपेयर करना है, तो जो मैं तरीका बताऊंगा उस तरीके से आप रिपेयर करेंगे तो आप इसको बहुत ही कम पैसों में रिपेयर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मुझे रिपेयर करना है और मैं वीडियो शूट नहीं कर पाऊंगा। लास्ट में जब ये रिपेयर हो जाएगा तो मैं आपको वीडियो में टोटल कॉस्ट भी बताऊंगा, रिपेयर करने का तरीका, कनेक्शन सब कुछ बता दूंगा। पर अभी मुझे इस वीडियो को रोकना होगा क्योंकि दोस्तों इसको रिपेयर करके मुझे बहुत ही जल्दी में देना है। अगर मैं वीडियो शूट करूंगा तो इसमें बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है। तो दोस्तों बस यही वजह है, इसलिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, इसको पहले रिपेयर करता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा और इसकी साउंड टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। दोस्तों इस होम थिएटर को मैंने रिपेयर कर लिया है अच्छी तरीके से, और मैंने इसको किस तरह से रिपेयर करा है, क्योंकि जो पहले इसका जो भी सामान था, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला, ठीक है, ये इसका बोर्ड था, इसको मैंने निकाल दिया। ये ट्रांसफार्मर था, इसको भी मैंने निकाल दिया। और ये इसका वूफर था 5 इंच का, इसको भी मैंने होम थिएटर से अलग कर दिया है। ठीक है, अब इसमें ये सामान मैंने यूज़ नहीं करा है। मैंने क्या यूज़ करा है पहले आपको वो दिखाता हूँ। देखिए इसमें जो कार्ड लगा है वो लगा है USB का, अपना ओल्ड मॉडल वाला कार्ड है। इसमें FM और USB है, इसमें FM और USB है, ब्लूटूथ इसमें नहीं है। USB काम कर रहा है, FM भी काम कर रही है। यहाँ पर इसका वॉल्यूम मैंने ये वाला यूज़ करा है, जो कि अपना ये वाला है। ठीक है, बेस वाला वॉल्यूम का यूज़ मैंने नहीं करा है कि इसकी काम कर रही हैं। बेस वाले का यूज़ मैंने इसलिए नहीं करा है क्योंकि मैंने इसमें एक ही IC का यूज़ करा है। ठीक है, पहले तो आप डिस्प्ले में देखिए, यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैंने सोल्डिंग कर रखी है। यहाँ पर मैंने इसको 5 वोल्ट, ग्राउंड, ग्राउंड और ऑडियो आउट इस तरीके से कनेक्शन करे हैं, क्योंकि ऑडियो इन तो हमने कार्ड से दे दी है, आउट को हमने यहाँ से कर दिया है अपने जो अपना बोर्ड लगाया उसके लिए। और LED के कनेक्शन भी कर रखे हैं, दोनों LED इसमें मैंने लगा दी हैं। और यहाँ पर ग्लू गन से कुछ इस तरीके से वायर को मैंने टाइट करके चिपका दिया है, जिससे कि वायर छूटे नहीं। अब हम चलते हैं होम थिएटर की बैक साइड की तरफ। ठीक है, तो मैं इधर इसको टेक लेता हूँ जिससे कि इसकी वायर यहाँ पर ख़राब ना हो। इस तरफ की बात करें तो मैंने इसके कनेक्शन करे हैं, लीड को कनेक्ट कर लिया है, स्विच से चालू करा है, इसको स्विच से ऑन ऑफ का इसका सिस्टम चालू करा है। और इसमें यहाँ पर इसके स्पीकर के जो कनेक्शन हैं उनको कर दिया है। ठीक है, तो मैं इसको आपको निकाल कर दिखाता हूँ कि किस तरीके से मैंने कनेक्शन करे हैं। देखिए पहले हमने मेन लीड स्विच से और स्विच से सप्लाई पे दी है, और इसमें जो सप्लाई का यूज़ करा है वो करा है DTH की सप्लाई का यूज़ मैंने इसमें 12 वोल्ट के लिए। तो DTH की सप्लाई से हमें दो फ़ायदे हैं, एक तो 12 वोल्ट मिल जाते हैं, दूसरे यहाँ पर हमें 3 वोल्ट मिल जाते हैं अपने ब्लूटूथ या USB कार्ड को चलाने के लिए, जिससे कि हमें अलग से कोई 7805 नंबर की जो IC है वो लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो हमारी IC की बचत हो गई, क्योंकि कस्टमर ने, जैसा कि मैंने आपको बताया था वीडियो के शुरू में, कि कस्टमर ने बोला था कि इसको कम से कम प्राइस पे ठीक करना है। तो इसमें क्या क्या लगाया मैंने, एक सप्लाई लगाई है, दूसरा ये एक बोर्ड लगाया जो कि है 6283 का, यानी कि 6283 नंबर की IC का। तो ये बोर्ड मार्केट में आपको ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है। ये बोर्ड लगभग ऐसे मिलेगा आपको 40, 45, 50 रुपये तक का हद है बोर्ड मिलेगा, और लगभग 60 रुपये के आसपास में सप्लाई मिलेगी आपको। तो कुल मिला के ये कम से कम प्राइस पे करना था, तो मैंने इसको लगभग 100-125 रुपये में इसको वायरिंग लगा के मैंने इसको रिपेयर कर दिया है। अब कस्टमर से अगर मैं मान लीजिए कि 50 रुपये ले लूँगा, यानी कि अगर इसमें 125 लगे 170 भी ले लूँगा, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, उन्हें नहीं खलेगा। ठीक है, और उनका काम भी हो गया। इस बोर्ड से आप 2 स्पीकर तो चला ही सकते हैं, तो एक स्पीकर तो मैंने इसके अंदर लगा दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये स्पीकर मैंने पुराना ही स्पीकर लगाया है 4 इंच का, लेकिन इसकी साउंड सही है। ठीक है, दूसरे मैंने यहाँ पर आउट के लिए 2 स्पीकर के कनेक्शन कर रखे हैं, तो इसमें ये वाले 2 स्पीकर मैं लगा दूंगा, मतलब दे दूंगा साथ में, क्योंकि इसके साथ में कोई स्पीकर नहीं आया था। अगर वो कहेंगे तो दे दूंगा, जो भी पैसे देंगे वो दे देंगे, नहीं तो मैं नहीं दूंगा, मतलब ये उनके ऊपर है। बाकी ये काम कर रहे हैं, मैं अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो आपने देख लिया कि इस तरीके से आप अपने होम थिएटर को कम बजट में रिपेयर कर सकते हैं, अगर आपका बजट कम भी है तो।
अब मैं पहले तो इसको लगाता हूँ लाइट में, ठीक है। लाइट में लगाया, ऑन कर दिया मैंने स्विच को, सही है। अब हम यहाँ से देखते हैं तो यहाँ से देखिए ऑन नहीं है, इसीलिए इसमें डिस्प्ले में कोई पावर नहीं आ रही है। ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। ऑन करा है हमने, डिस्प्ले में पावर आ गई है। कार्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कार्ड में भी डिस्प्ले आ रही है, ठीक है। और इसमें साउंड भी आ जाएगी। मैं भी आपको पहले तो पेन ड्राइव लगाकर दिखाता हूँ कि इसमें किस तरीके से इसमें पेन ड्राइव काम करती है, ठीक है। तो इसको मैंने, ठीक है, लगा दिया है। यूएसबी हो गया है यहाँ चालू। और आपको इसमें फोकस में पता नहीं चल पा रहा है, लेकिन सॉन्ग जो है वो प्ले हो चुका है। मैं आपको साउंड बढ़ाकर दिखाता हूँ, देखिए। तो इसका स्पीकर काम कर रहे हैं। अब हम इसमें अलग से आपको ये वाले स्पीकर भी लगाकर दिखाते हैं, ठीक है। तो मैं ये वाला स्पीकर ले लेता हूँ, रेड कलर का जो है, और इसकी पिन लगाकर मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इस वाले रेड वाले में देखिए। और अब मैं इस दूसरे वाले स्पीकर को भी दिखाता हूँ, देखिए, ठीक है। इसमें टोटल 4 स्पीकर आप छोटे छोटे लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए एकदम बढ़िया तरीके से चल रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अब मैंने इसको कंप्लीट रिपेयर कर दिया, सिर्फ इसको यहाँ पर ग्लू गन से चिपकाना है और इस साइड में इसके स्क्रू टाइट करना है। बाकी बहुत ही कम प्राइस पर इसको ठीक कर लिया है। तो इस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। मैंने आपको इसका प्राइस बता दिया, लगभग इसमें कितना खर्चा आएगा और इसमें जो है किस तरीके से इसको रिपेयर करना है वो भी बता दिया। कनेक्शन वनेक्शन सब आसान है। देखिए किसी कनेक्शन में आपको दिक्कत नहीं आने वाली है, सब बिल्कुल आसान है, ठीक है। कैसे, आप यहाँ पर ये सप्लाई देंगे डायरेक्ट सप्लाई पे। सप्लाई से यहाँ पे आप 3 वायर उठा सकते हैं, जो कि मैंने उठाई हैं। इसमें एक ग्राउंड की वायर है, एक 12 वोल्ट की वायर है और एक हमारी है 3 वोल्ट वाली वायर। 3 वोल्ट को हमने भेज दिया डायरेक्ट कार्ड पर, यहाँ पर यूएसबी पर। 12 वोल्ट की लगा दी यहाँ पर बोर्ड पर, ठीक है। बोर्ड से ऑडियो आउटपुट यहाँ दे दी है और सीधी यहाँ से ही, जैसे आप ये येलो कलर की और ऑरेंज कलर की बात देख रहे हैं, येलो कलर की डायरेक्ट स्पीकर पे चली गई, ग्रीन कलर वाली ग्राउंड की वायर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कनेक्शन देना है। ऑडियो इनकी ये वायर है, ठीक है। यहाँ पर ऑडियो आ रही है। मैंने फिलहाल एक ही चैनल का यूज़ करा, आप चाहें तो डबल चैनल का भी यूज़ कर सकते हैं। एक चैनल पे अंदर का स्पीकर और एक चैनल पे बाहर के स्पीकर आप लगा सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो आपके फ़ायदे का है। तो आप इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर आप इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बताएं वीडियो कैसा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।